हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नेहा। आपका स्वागत है मेरे चैनल कुकिंग दिल से में। आज हम बनाएंगे घर के टूटे हुए जवे की खीर। ये खीर बहुत ही टेस्टी बनती है और आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। दूध की जवे बनाने के लिए सबसे पहले दूध बॉईल कर लेंगे। ये मैंने 1 kg दूध लिया है। इसे हम एक उबाल आने तक गर्म कर लेंगे। तो जब तक हमारा दूध गर्म होता है तब तक हम अपने ये जो जवे हैं, ये घर के टूटे हुए जवे हैं। ये मैंने लगभग 50 ग्राम के करीब जवे लिए हैं, क्योंकि ये मैदा होती है और ये दूध में डालने के बाद काफ़ी फूलती है। तो ये मैंने 50 ग्राम जवे लिए हैं। जब तक हमारा दूध गर्म होता है तब तक हम इनको हल्का सा लाइट ब्राउन फ्राई कर लेंगे। हम इसमें ये घी डाल देंगे। ये 1 टेबलस्पून के करीब घी है। 1 टेबलस्पून घी है। और जब हमारा घी गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ये जवे डाल देंगे। अब हमारा घी गर्म हो चुका है, हम इसमें ये जवे डाल देते हैं। इसको भून लेते हैं। हमें इसे लाइट ब्राउन होने तक भूनना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारे जवे लाइट ब्राउन भून चुके हैं और इधर हमारा दूध भी गर्म हो चुका है। तो अब हम दूध के अंदर ये जवे डाल देंगे। दूध भी गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ये जवे डाल देंगे। इनको मिला लेंगे। ये कुछ 7-8 काजू, 10-12 किशमिश मैंने इसमें रखी हैं, तो ये भी हम इसमें डाल देंगे। अब इस खीर को हमें 10-15 मिनट तक धीमी आंच पर पकाना है, ताकि ये जो जवे हैं वो अच्छे से फूल जाएं। देखिए फ्रेंड्स, 15 मिनट बाद हमारे जवे अच्छे से फूल चुके हैं। अब हम इसमें ये चीनी डाल देंगे। लगभग 100 ग्राम के करीब मैंने चीनी ली है, ये हम इसमें डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे ताकि जो चीनी है वो जवे की खीर में अच्छे से मिल जाए। इसको हम 2 मिनट तक चलाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, चीनी अच्छे से मिल चुकी है। अब हम इसमें ये इलायची पाउडर डाल देंगे। इलायची पाउडर से टेस्ट एक अच्छा आता है और एक फ्लेवर मिल जाता है। अब इसको हमें हल्का सा 1 मिनट पकाना है। उसके बाद हमारी जवे की खीर बनकर तैयार है। हमारी जवे की खीर बन चुकी है। गैस बंद कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी जवे की खीर बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट खीर बनी है। आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और मेरे चैनल कुकिंग दिल से को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।